Assalamu alaikum wa rahmatullah, dear students. I am Tanveer Iqbal, teacher of Boys High School, Shottigam. Today, I shall deliver a lecture for class 7th. Chapter is respiration. We have already studied lecture number 1, wherein we have discussed the meaning of respiration and types of respiration like aerobic and anaerobic respiration. I have already told you that we misconcept respiration with the breathing. Sometimes we say that respiration is breathing and breathing is respiration. It is one and the same thing, but breathing is part and parcel of the respiration. Respiration is a broader concept, while as breathing is a very small concept. Breathing is just inhalation and exhalation of the air, whereas respiration is a complex process wherein breakdown of complex substances take place and energy is released in the meantime. We have already known photosynthesis, wherein 6 molecules of CO2 and 6 molecules of water combine with the help of sunlight and with the help of chlorophyll, they make glucose, and 12 times oxygen is released. If we see respiration, it's just the reverse of the photosynthesis process, wherein glucose is broken down with the help of oxygen into carbon dioxide, water and energy. This energy is needed by each and every cell of the body, which is the ultimate goal of the food intake, which we have studied in 6th class, chapter number 1. We take energy. We take food to get the energy. That is the main process of the body. All living organisms take food to get energy, to complete the daily processes. So we will discuss today what is breathing. Breathing means, you please open your textbook, page number 128, left side, first, second paragraph. Breathing means taking in air rich in oxygen and giving out air rich in carbon dioxide with the help of respiratory organs. The taking in of air rich in oxygen into the body is called inhalation. जब हम हवा अंदर लेते हैं, हमारी जो ये cavity होती है, ये chest cavity इसको बोलते हैं, यहाँ पे diaphragm होता है, इधर ये जो layer है, नीचे स्टमक होता है, ऊपर होता है लंग्स की कैविटी, ये कैविटी, ये वाली जो कैविटी होती है, ये लंग्स की कैविटी होती है, यहाँ पे डायफ्राम होता है। जब हम एयर अंदर लेते हैं, इस पर ऐसे करते हैं ना, तो ये डायफ्राम है, नीचे जाता है, ये पट जाते हैं ये लंग्स, तो एयर इन आ जाता है रिच इन ऑक्सीजन, उसको बोलते हैं इनहेलेशन। शाह अंदर न्यून, शाह खालून कैसे बोलना है, शाह खाल असल पर खाल शाह। जब हम, आपने देखा होगा जब आर्मी और पुलिस में भर्ती होते हैं ना, तो वो छाती को माप लेते हैं, तो जब उसमें ऑलरेडी रिक्वायरमेंट्स होती हैं कि विदाउट द मेजरमेंट द चेस्ट साइज शुड बी लाइक दिस, फ्रॉम दिस टू दिस, मिनिमम शुड बी दिस, एंड व्हेन वी इनहेल द चेस्ट साइज शुड बी मिनिमम, दैट इज द बेसिक क्राइटेरिया फॉर द Inclusion into the Indian Army or JK Police or any other belt services. So when we inhale the air rich in oxygen into the lungs, it's called inhalation. And when we exhale, the shahtrava, jisme baab bhi hota hai, ye water vapor bhi hota, it is rich in carbon dioxide. It is called inhalation and exhalation. And it is a continuous process all the time throughout the life of an organism. Agar एक मिनट, आधे मिनट के लिए हम सांस लेना बंद करेंगे तो लाइफ का खत्म हो जाएगा। तमिश चल सोरम करुण। जो भी कोई पानी में ड्राउन हो जाता है, वो क्यों मर जाता है? अगर पानी के अंदर जब वो जाता है तो हम ड्राउन हो जाते हैं, फट जाते हैं पानी में, तो उसको एयर नहीं जाता है। जब एयर नहीं जाता है, उसको पानी ही पानी जाता है हर जगह में, तो वो सस्टेन नहीं कर पा रहा है, क्योंकि एयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इंसान क्रम्बल हो जाता है विद इन फ्यू सेकंड्स। सो दिस इज द नेसेसिटी ऑफ एयर इन टू द बॉडी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। सो द नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट्स विद द नंबर ऑफ टाइम्स अ पर्सन ब्रीथ्स इन अ मिनट इज टर्म्ड एज ब्रीथिंग रेट। एक मिनट में कितने हम सांस अंदर लेंगे, कितने सांस बाहर लेंगे, उसको बोलते हैं
ब्रीथिंग रेट। यहाँ पे मुझे एक फिल्म का डायलॉग याद आया, छेती सिंह, इतने छेद करूँगा कि भूल जाओगी कि सांस अंदर कहाँ से लेंगे कि बाहर कहाँ से छोड़ेंगे। यही सांस अंदर लेना, सांस बाहर छोड़ना, दिस इज ब्रीथिंग। सो एक मिनट में हम कितने अंदर और बाहर लेंगे उसका ब्रीथिंग, उसको बोलते हैं ब्रीथिंग रेट। तो अगर आप नाक, अगर आप के पास स्टॉप वॉच है या वो डिजिटल क्लॉक है, तो आप आराम से माप सकते हैं कि नॉर्मल ब्रीदिंग रेट क्या है। अलबत्ता जब हम रनिंग करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, कभी चढ़ेंगे, किसी हाइट पे चढ़ेंगे, तो हमारी ब्रीदिंग रेट एब्रप्टली इनक्रीज होती है। ये 75 से लेके 100 के ऊपर चले जाते हैं। तो अगर किसी को अब अस्थमा होता है, उसको एडिक्वेट एयर इनसाइड नहीं जाता है, तो उसको सांस चढ़ देते हैं, सांस खसा खस कर सांस खसा, उसको अस्थमा होता है, प्रॉब्लम होती है। तो अगर हम आराम से नाप सकते हैं कि एक मिनट में हम कितने ब्रेथ अंदर लेते हैं, कितने बाहर लेते हैं, आप ये एक काम करो, आप 7th क्लास वाले सब लड़के जो हैं, सब स्टूडेंट जो हैं, अपने अपने रीडिंग्स नोट करो कि एक मिनट में हम कितनी बार सांस अंदर और बाहर लेते हैं। सब ये लिख के लाना, रख के तो मुझे शो कर देना या ग्रुप में सेंड कर देना। तो उसके बाद बोलते हैं, अगर हम कोई एक्टिविटी करेंगे, रनिंग करेंगे, वॉशिंग करेंगे, दौड़ करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, तो बहुत ज़्यादा ब्रीथिंग रेट इंक्रीज होती है, क्योंकि ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो ऑक्सीजन चाहिए एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए, तो ऑक्सीजन अंदर लेने के लिए हमारी सांसें चढ़ जाती हैं, सांस फूल जाती है। तो ऑक्सीजन अंदर लेने से ब्रेक डाउन ऑफ फूड स्पीड हो जाता है, तो एनर्जी रिलीज हो जाती है, तभी हम भूख भी थोड़ी लगती है। When you feel drowsy, does your breathing rate slow down? Does your body receive sufficient oxygen? On an average, an adult human being at rest breathes in and out 15 to 18 times in a minute. In and out 15 to 18, इसका मतलब है 30 बार अंदर बाहर अगर एक एक करके गिनी। ये जब हैवी एक्सरसाइज करेंगे ये 25 तक पहुँच जाती है। तो while we exercise, not only do we breathe fast, we also take deep breaths and thus inhale more oxygen. तो ये होती है इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन। तो जब हम एक्सरसाइज करेंगे या तेज़ दौड़ेंगे या हाइट पे चढ़ेंगे, हाइट पे चढ़ने से इसलिए एक तो एक्सरसाइज होती है, दूसरा एयर कम होता है, इसलिए हम ज़्यादा अंदर लेने की कोशिश करते हैं। तो हाउ डू वी ब्रीद, जो ये 10.3 कॉन्सेप्ट है, हम ब्रीथ कैसे कर लेते हैं, ये हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। तो फिलहाल फी अमान अल्लाह, स्टडी वेल।